होंडा की दो टॉप बाइक्स हाइनस CB350 और CB350 RS को रिकॉल किया गया है। यानी कि जिन भी लोगों ने इस बाइक को खरीदा है, कंपनी ने उनसे इस बाइक को वापस करने के लिए कहा है ताकि इन्हें ठीक किया जा सके, क्योंकि कंपनी के इन दोनों मॉडल्स में खामी पाई गई है। तो कस्टमर को किसी भी इनकन्वीनियंस से बचवाने के लिए कंपनी खराब पार्ट्स का फ्री रिप्लेसमेंट करेगी। अगर आपके पास भी इनमें से कोई भी बाइक है तो आप उसे होंडा के बिंग विंग डीलरशिप में ले जा सकते हैं। फ्री में रिप्लेसमेंट के लिए आप दिसंबर के दूसरे हफ्ते से बिंग विंग डीलरशिप जा सकते हैं। वारंटी स्टेटस की चिंता किए बिना आप ये काम करवा सकते हैं। इस रिकॉल के पीछे दो मेन रीजन सामने आए हैं। वो ये है कि दोनों बाइक्स के रियर स्टॉप लाइट स्विच में खराबी है, जबकि कुछ मॉडल्स के बैक एंगल सेंसर में प्रॉब्लम है। इसलिए अब कंपनी आपकी बाइक को फ्री में ठीक करके देगी।